आप देख रहे हैं हेल्दी कुकिंग आमना के साथ। और आज की हमारी जो बहुत ही मज़ेदार हेल्दी रेसिपी है, हम आज चिकन एंड नूडल सूप तैयार कर रहे हैं। आपने इसमें एक प्याज शामिल किया और उसके साथ थोड़ा सा लहसुन और अदरक, आधा टीस्पून। थोड़ा सा हम इसको पैन फ्राई करेंगे। यहाँ पे आपने देखा कि कितना कम तेल है। और अब इसमें हम ये चिकन के पीसेस फ्राई कर लेंगे। अब इसके बाद हम इसमें यखनी यानी कि चिकन स्टॉक शामिल करेंगे। बिल्कुल इसमें लाइटली सा फ्राई कीजिएगा इसको। जितना लाइटली फ्राई करेंगे, जैसे ही इसमें चिकन का आपको महसूस होने लगेगा कि चिकन का रंग बदल चुका है, इसका मतलब है कि चिकन तैयार है। फिर हम इसमें ब्रॉथ शामिल करेंगे। अब हमने यानी कि यखनी में सिर्फ नूडल्स उबले हुए शामिल करने हैं। और आप 250 ग्राम नूडल्स उबाल लीजिए और उसके बाद बिल्कुल सर्व करने से पहले या तो अलग अलग अगर सर्व कर रहे हैं तो बोल्स में शामिल कर दीजिए और ऊपर से सूप, नहीं तो इकट्ठा डिश में यानी कि पैन में वो आप शामिल कर